बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद जमील। क्या आप रात को सोते हुए खराटों से परेशान हैं? आप सोते हुए खराटे मारते हैं और घर वाले आपसे इस हरकत पर बहुत परेशान होते हैं? तो परेशान होने वाली कोई बात नहीं है। आप होम्योपैथिक मेडिसिन ओपीएम 200 की एक सिंगल डोज जो है वो रात सोने से पहले लें चंद दिन, और कोशिश करें दूध, दही, लस्सी का इस्तेमाल रात को ना करें। तो इंशाल्लाह चंद ही डोज़ों से आपके खराटे ख़त्म हो जाएंगे। दुआओं में याद रखिएगा। फ़ी अमानिल्लाह।